अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? आई होप खुश होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा ऐसे ही खुश रखे और हर तरह की मुश्किल और परेशानियों से बचा के रखे। आमीन सुमा आमीन। तो आज मैं बहुत ही मज़ेदार सा खाना बना रही हूँ। तो एक मैं मीठा बनाऊँगी, स्वीट डिश बनाऊँगी और साथ में बना रही हूँ बिरयानी। तो सबसे पहले मीठा शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया एक बाउल। इसको मैंने अच्छे से ठंडा किया है। 2 घंटे से मैंने इसको फ्रीज़र में रखा हुआ था। तो ये देखें किस कदर लग रहा है कि चिल हुआ है। और साथ ही मैंने एक बर्तन में नीचे रख दिया, आइस रख दिया तोड़ के अच्छे से। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी क्रीम। ये बहुत मज़े का मीठा बनता है, तो आप लोगों ने भी लाजमी ईद पे ट्राई करना है इसको। तो बस ये मैंने इसके अंदर ले ली है क्रीम और इसको अच्छे से अब बीट करना है। तो ये काम आप किसी भी घर के वेले बंदे को दें कि वो ज़रा इसको 10-15 मिनट तक हिलाता रहता है। तो ये देखें खैर, हाँ, ये अच्छे से जब होगी डिप होगी, बस अच्छे से देखें इसकी वो मिक़दार भी डबल हो गई है। तो अब जब ये अच्छे से ये फ्लफ़ी सी हो जाएगी तो बस मैं इसको रख दूँगी फ्रिज में। अब इसको मैं फ्रिज में रखूँगी, फ्रीज़र में नहीं रखना। तो बस अब वो मैंने फ्रिज में रख दिया। अब साथ ही मैं ले लूँगी बिस्किट। तो बेहतर यही है कि आप लोग भी यही वाला बिस्किट यूज़ करें। अगर आप लोगों के पास ये वाला बिस्किट नहीं है तो आप कैंडी भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। इसको बिल्कुल इसके बारीक से इसको क्या कहते हैं पीस लेना है बिस्किट्स को अच्छे से। तो मैं अपना काम इसी में चलाती हूँ। बहुत अच्छे से हो गए थे इसके अंदर ये देखें। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी बटर। तो इसको बटर को हल्का सा मैंने गरम कर लिया था। जब वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो बस हम इसके अंदर ये बटर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखना कोई गुठली नहीं बननी चाहिए और अच्छे से बस इसको फटाफट से मिक्स कर लेना है। अब ये जो भी आप सर्विंग बॉल या डिश जो भी लेना चाहें उसके अंदर बस मैं इसको अच्छे से फैला लूँगी। आप कोई भी बर्तन ले लें, गिलास ले लें, कप ले लें या प्याली ले लें, कोई भी चीज़ ऐसी ले लें जो नीचे से बिल्कुल प्लेन हो। उससे ये देखें अच्छे से ये सेट हो जाएगा इसके अंदर। इसको अच्छे से साथ के इसे अच्छे से सेट करना है। ये देखें। और बस इसको मैंने रख दिया था फ्रिज में। अब साथ ही मैं ले लूँगी क्रीम चीज़ ले लूँगी और ये जेलेटिन मैंने लिया, ये लाजमी है इसके अंदर। तो बस इसको मैंने एक शाशे लिया इसका और इसको मैंने गर्म पानी डाल के थोड़ी देर के लिए रख दिया था ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसका जब भी आप जेलेटिन यूज़ करें तो उसको हमेशा गर्म पानी में ही मिक्स करें, क्योंकि अगर ठंडा पानी डालेंगे तो इसके अंदर वो हल्की हल्की सी गुठलियाँ बन जाती हैं। तो अगर वो इस तरह से डालेंगे तो फिर वो मुंह में आती हैं, मीठे में जो गुठलियाँ बन जाती हैं इसकी, वो फिर अच्छा नहीं लगता मीठे में। तो बस इसको गर्म पानी में डालेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए मैं रख दूँगी, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब मैंने ले लिया है क्रीम चीज़। इस कदर मज़े का बना था ये, मतलब खाने बैठते हैं तो हाथ ही नहीं रुकता, बस दिल करता है खाते रहें। बहुत मज़े का बना था ये क्रीम चीज़ केक। तो बस ये मैंने ले ली क्रीम चीज़ और इसके अंदर मैं डाल दूँगी अब
शुगर डाल दूँगी। तो यहाँ पे ये शुगर बहुत बारीक होती है, इसलिए मैंने ऐसे ही ले लिया। तो आप लोग इसका पाउडर बना लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। ये इतनी बारीक होती है कि वैसे ही एक तो चम्मच से हिलाएं तो फ़ौरन से मिक्स हो जाती है। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी लेमन जूस। और ये जो जेलेटिन था ये देखें अच्छे से हो गया, मिक्स हो गया। बस अब मैं इसको इस टाइम पे ये डाल दूँगी इसके अंदर। ये इसको संभालेगा, इसके अंदर जाके ज़रा इसको सेट करेगा। ये लाजमी डलेगा। तो बस अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। बहुतों की मेहनत है इस डिश के अंदर। अगर आप लोगों के पास बीटर हो फिर तो कोई मुश्किल नहीं है, उससे बड़े जल्दी फटाफट से हो जाता है। तो ये देखें, ये क्रीम मैंने जो फ्रिज में रखी हुई थी, बस अब मैं इसके अंदर ये क्रीम चीज़ वाला जो मैंने मिक्सर तैयार किया वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करके दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया और मैं इसके अंदर डाल दूँगी। इसको तकरीबन आप रात को बना के रखें, तो अगर आपने अगले दिन खाना है तो इसको एक दिन पहले ही रात को ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसको अच्छा खासा टाइम लगता है सेट होने में। तो बेहतर यही है कि आप रात को बना लें। अगर दिन में आप लोगों ने खाना है तो उसको एक दिन पहले ही बना के रखें। तो बस अब मैंने देखें इसको ये अच्छे से सेट कर लिया था और इसको कवर करके फ्रिज में रख दिया था। 5-6 घंटे तो लाजमी है इसके लिए, इतना टाइम तो इसे ज़रूर चाहिए सेट होने के लिए। अब साथ ही मैं रख लूँगी, बिरयानी की तैयारी करने लगी थी, उसके लिए मैं चिकन को मैरिनेट कर लेती हूँ। तो मैंने उसी बर्तन में ले लिया था जिस बर्तन में मैंने इसको बनाना था। तो सबसे पहले मैंने ले लिया ऑयल और उसके साथ ही चूल्हा मैंने अभी नहीं जलाया हुआ, चूल्हा अभी बंद है। तो बस उसके साथ ही मैंने चिकन ले लिया। चिकन के साथ ही मैं इसके अंदर डालूँगी सारे मसाले, जिसमें मैंने लिया हुआ था बिरयानी मसाला था, सुरख मिर्च थी, नमक था, हल्दी थी, कुटी हुई लाल मिर्च थी और धनिया पाउडर था और साथ में मैंने हल्का सा फूड कलर भी डाला था। अब बस मैं इसके अंदर डाल दूँगी योगर्ट। देखिए मैंने कितनी थिक सी ली हुई है, तो ऐसे ही आपने थिक सी लेनी है, पतली नहीं होनी चाहिए। तो अब साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में सब्ज़ मिर्च, कुटी हुई सब्ज़ मिर्च। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करके रख दूँगी। तकरीबन आपकी अपनी मर्ज़ी है, खैर जितना भी टाइम मिले, लेकिन मैंने ज़्यादा टाइम नहीं दिया था। तकरीबन 10-15 मिनट के बाद ही मैंने इसको बनने के लिए रख दिया था। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और थोड़ी देर के लिए कवर करके रख दूँगी। ये देखिए मैंने अब फ्लेम ऑन कर दिया। अब मैं इसको कुक कर लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। जैसे ही दही का पानी थोड़ा सा खुश्क हो गया था तो मैंने साथ ही इसके अंदर ये टमाटर डाल दिए थे। मैंने इनको अच्छे से चॉप कर लिया था। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और साथ ही मैंने इसके अंदर डाल दिए थे फ्राई किए हुए प्याज। बस अब मैं इतनी देर इसको कुक करूँगी जब तक ये टमाटर जो इसके अंदर डाले हैं वो अच्छे से मिक्स नहीं हो जाते और भुनाई नहीं इसकी अच्छे से हो जाती। तो बस थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो बस साथ ही मैंने रख दिए हैं चावल बॉयल होने के लिए। उसके लिए मैंने ले लिया था पानी और साथ ही मैंने उसके अंदर डाला ऑयल और बाकी ये साबुत गरम मसाला डाल दूँगी। मैंने हल्का सा साबुत गरम मसाला कौरमे में भी डाला है, तो उससे ज़रा ये होता है कि खुशबू बहुत अच्छे से आती है। और साथ में मैंने काला ज़ीरा यूज़ किया था उसके अंदर, वो भी डाला था मैंने। बस अब मैंने इसके अंदर डाल दिया नमक और ये देखें सालन कितना अच्छे से ये कौरमा तैयार हो गया। तो बस अब मैं इसके अंदर लास्ट में डाल दूँगी सब्ज़ मिर्च
लेमन डाल दूँगी और साथ में मैंने डाल दिया था पुदीना। तो बस अब मैं इसको तकरीबन 2 मिनट के लिए कवर करके रख दूँगी और बस चूल्हा मैंने बंद कर दिया था ताकि ये जो लेमन है वो अच्छे से इसके अंदर ज़रा अपना रस छोड़ दें। तो बस ये देखेंगे मैंने डाल दिया इसके अंदर चावल और बस इसको मैं अच्छे से बॉईल कर लूँगी। और सबसे अहम इसका ये जो मसाला है ये मैं तैयार करने लगी हूँ। और मैं ये साबित गरम मसाला ले लिया था मैंने और इसको मैं हल्के से थोड़ी सी 1-2 मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी अच्छा सा और फिर इसको मोटा मोटा सा कूट लेना है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी इस टाइम पे। तो बस अब मैं इसकी ज़रा तह लगा दूँगी चावलों की। ये देखिए मैंने सबसे पहले चावल डाल लिए और साथ ही मैं डाल दूँगी इसके अंदर ये कौरमा। बहुत मज़े की बनी थी, बहुत मज़ा आया था हम लोगों को खाते हुए। इस तरह से आप बना के देखें, बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को भी। बहुत मज़े की बनती है, स्पाइसी भी थी और सही मज़ा आ रहा था खाते हुए। बस ये देखें सबसे ऊपर मैंने डाल दिया था वो जो मैंने मसाला कूट के रखा हुआ था, बस वो डाल दिया मैंने इसके ऊपर। तो साथ ही मैं ये कलर डाल दूंगी इसके अंदर। अब इसको दम के लिए छोड़ दूंगी, तकरीबन 5 मिनट शायद दिया था मैंने इसको दम पे रखा था। तो बस ये देखें जी ये तैयार हो गया था, बहुत मज़े का बन गया था। और साथ ही मैंने थोड़े से ये बिस्किट बचा के रख लिए थे। अब मैं इसके चारों तरफ ये बिस्किट डाल दूंगी। बस तो ये आप डिज़ाइनिंग इसका मेकअप जिस तरह से आप करना चाहें वैसे कर सकते हैं। तो बस ये मज़ेदार सा मीठा हो गया है तैयार। चलें बिरयानी की तरफ चलते हैं, उसको खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत मज़े की बिरयानी बनी है। अब मैं इसको बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो ये देखें जी सारा खाना रेडी हो गया। साथ में मैंने बना ली थी सलाद और रायता बनाया था, क्योंकि चावलों के साथ अगर रायता ना हो तो चावल खाने का मज़ा ही नहीं आता। तो बस ये देखें जी मज़ेदार सा मीठा। तो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और हमें रखिएगा दुआओं में। याद टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।